हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल सुपर रिपेयरिंग में। आज हम आपको FH 400 को रिपेयर करके दिखाएंगे। ये देखिए, हमारी पहले ले लिया हमने केसिंग। अब हम इस पे फिट करेंगे सबसे पहले करंट को। फिर करंट को फिट करेंगे। ये हमारी करंट फिट हो गई है इसके ऊपर। अब इस पे हम बॉन्ड करेंगे। ये हमारी बॉन्ड लग चुकी है इस पे। अब हम इस पे कवर को फिट करेंगे। जैसे हमारा कवर फिट हो गया, इसमें हम बॉन्ड लगाएंगे। बोल्ट लगा। ये हमारी टाइट हो चुकी है। करंट को वहाँ पे देख लेते हैं कितनी टाइट हो गई है। और इसमें हम नीडल बेरिंग डालेंगे पहले। फिर हम इसमें पिस्टन फिट करेंगे। तो तीर का निशान हमेशा सिलेंसर की साइड रहेगा। सिलेंसर आपका इस साइड है। पहले हम इसमें सेट ऑफ गैस्केट डालेंगे। क्या गैस्केट लगेगी? हमारी सेट ऑफ गैस्केट है। इसको करंट फिट करेंगे। अब इसके चार पिन लगाएंगे। सिलेंडर किट पे पिन लगाएंगे। ये हमारी सिलेंडर किट टाइट हो गई। अब हम ऑयल सील लगाएंगे। ये हमारी दोनों ऑयल सील फिट हो गई। अब हम इस पर फ्राई व्हील लगाएंगे। ये हमारा फ्राई व्हील फिट हो गया। अब इस पर हम लगाएंगे कॉइल। ये हमारी कॉइल फिट हो गई है। अब हम इस पर सिलेंसर लगाएंगे। ये हमारा सिलेंसर फिट हो गया। एक बार कार्बेटर हाउसिंग फिट करेंगे। ये हमारी कार्बेटर हाउसिंग फिट हो गई। अब हम इसका टैंक फिट करेंगे। ये हमारा टैंक का सपोर्ट है। और इस पर हम टैंक लगाएंगे। हमारी टंकी फिट हो गई। अब हम इस पर रिकॉइल फिट करेंगे। फिट हो गया हमारा रिकॉइल। अब इस पर रोटर केबल लगाएंगे। फिट हो गए। अब इस पर हम कार्बेटर फिट करेंगे।
चौक है हमारी। एक बार करंट चेक कर लेते हैं पहले। करंट आ रहा है। तो अभी कवर लगाएंगे। ऊपर का कवर लगा लेंगे। डिकम्प्रेशर आ गया। एक बार स्टार्ट करके देख लेते हैं कैमरे को। ऑयल डालेंगे। ये टूटी ऑयल मिक्स पेट्रोल है। फिर पंप करेंगे यहाँ से। ये देखिए तेल आ जाए। चौक लगानी है। यहाँ नीचे को चौक लगेगी है। फिर एक्सीलेटर को स्टार्ट पे ले आना। नीचे वाला लीवर छोड़ देना, ऊपर वाला पकड़ रखना। अब एक बार ऐसे मारेंगे तो साइड में एक दो रस्सी ऐसी मारेंगे। हमारा स्टार्ट हो गया। एक बार ऐसे अब इसे हम सापट पे फिट करेंगे एक बार। अब हम इसे सापट में फिट करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें यहाँ क्लच लगाना है इसमें। ये हमारा क्लच। हम इसे सापट से जोड़ेंगे।
देखिए फिट हो गया है हमारा, ये साबट फिट हो गई है। अब हम एयर फिल्टर लगाएंगे इसमें। एक बार स्टार्ट करते हैं, चलो। चौक लगाओ, चलो हम मारेंगे। कंप्लीट करवा के दबाएंगे फिर